निशु देशवाल में दम नहीं था, दम तो उनके दोनों ट्रैक्टरों में था। और ऐसा मैं नहीं कह रहा, ऐसा तो आप ही लोग में से कुछ भाइयों ने कमेंट करके कहा। और एक भाई ने तो यह तो कमेंट कर दिया कि ब्रो निशु देशवाल को रोको साइड में और करा दो उनके दोनों ट्रैक्टरों का टोचन मुकाबला, क्योंकि असली पावर तो उन्हीं दोनों में है। ओके, तो चलिए इन दोनों में टोचन मुकाबला शुरू करते हैं, लेकिन उसे देखने से पहले आज भी जो निशु भाई को दिल से चाहते हैं वे सभी लोग वीडियो को एक लाइक करके चैनल को प्यार से सब्सक्राइब कर दीजिएगा। दोस्तों ये देखो इन दोनों का टोचन मुकाबला। मतलब पहले तो निशु भाई ने जॉन डियर का पूरा पावर छोड़ रखा था, लेकिन जैसे ही जॉन डियर ने अपना पावर दिखाया तो आप ही लोग कमेंट में बताओ क्या हुआ।